हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आप लोग बताइए आपके यहाँ कितनी बारिश हो रही है। हमारे यहाँ बारिश लगी हुई। हमने आज बद्रीनाथ जोशीमठ जाना था, भगवान बद्री विशाल के दर्शन करने जाना था। तो देखिए कितनी बारिश हो रही है हमारे यहाँ पे। आप लोगों के यहाँ भी अगर बारिश हो रही है तो कमेंट बॉक्स में बताइए, और वीडियो को लाइक और शेयर करिए। और हमारे यहाँ आम भी बहुत हो रखी हैं, जिसको भी आम खाना हो तो आ सकता है। देखिए कितने बड़े बड़े आम लगे हुए हैं।